La hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi la yafiru man'u wal jumud wa la yubdihi al-'ita'u wal jud. Iz kullu mu'tin muntaqasun siwah wa kullu mani'in mazmumun ma khala. Wa huwa al-mannanu bi fawaidin ni'am wa 'awaidi mazid wal qasam. Ma ikhtalafa 'alayhi dahrun fayakhtalifa minhu al-hal wa la kana fi makanin fayajuzu 'alayhi al-intiqal. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين لا سيما مولانا ومولى الكونين أبي الحسن والحسين أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليهما السلام. روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمهم فداء ولعن الدائم على أعدائهم إلى قيام يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من أنصاره وعوانه وأتباعه وشيعته والمستشهدين بين يديه السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك عليك مني سلام الله أبدا ما بقيته وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين اللهم لعن ولا ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع له على ذلك اللهم لعن الإصابة التي جاهدت الحسين وشايعت وبايعت وتابعت على قتله اللهم لعنهم جميعا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالة والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين وقال الله سبحانه وتعالى في مقام آخر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا صدق الله العلي العظيم ایک درود پڑھ دیں محمد وآل محمد پر ہماری گفتگو حجۃ الوداع سے متعلق چل رہی تھی اور اس آیت کے ذیل میں آپ کی خدمت میں گفتگو کی بات یہاں تک پہنچی تھی کہ واللہ یعصمک من الناس توجہ کیجئے گا کہ یہ جملہ تیسرا جملہ اس آیت کا تھرڈ سینٹنس اس آیت کا کہ یا ایوہ رسول بلغ ما انزل الیک من ربک وَإِن لَّمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ وَاللَّهُ يَعْصِمُكَ مِنَ النَّاسِ کہ خدا آپ کو لوگوں کے شر سے بچائے گا یہاں پر آپ کی خدمت میں نے جس نقطے پر بات پہنچائی تھی یہاں سے ایک درود پڑھ دے محمد وآل محمد پر بات جو ہماری پہنچی تھی اگرچہ قرآن کے اس ترجمے کے ساتھ یہ ہماری بات میچ نہیں ہو رہی ہے اسی لیے کل بات ختم کرتے ہوئے آخری تقریباً جو جملات میں نے آپ کی خدمت میں بیان کیے تھے اس پہ اس نقطے کی طرف اشارہ کیا تھا کہ میں کل یعنی آج کی تقریر میں مجھے اس کی مزید وضاحت کرنی ہے توجہ کریں آیت کا ترجمہ کیا ہے آیت کا ترجمہ ہے واللہ یعصمک من الناس خدا آپ کو لوگوں کے شر سے بچائے گا خدا آپ کو لوگوں کے شر سے بچائے گا خوب یہاں پر
रसूल को खौफ, क्या खौफ था? खौफ किस बात का था? खौफ इस बात का था कि लोग मुतहम्मिल नहीं होंगे, बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे विलायत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम को, लिहाजा ये उम्मत मुर्तद हो जाएगी, वापस पलट कर चले जाएगी। मुतअद्दिद रिवायतों में इस नुक्ते की तरफ इशारा किया। किस नुक्ते की तरफ? कि रसूल को खौफ था। किस बात का खौफ था? कि उम्मत मुर्तद हो जाएगी। उम्मत मुर्तद हो जाएगी, वल्लाहु यासिमुक मिनन्नास, खुदा आपको लोगों के शर के साथ लोगों के शर से बचाएगा। ये बराबर फिट नहीं हो रहा है पजल, ये बैठ नहीं रहा है अपनी जगह पर, लिहाजा इसकी वजाहत करना ज़रूरी है। कि तवज्जो कीजिएगा कि यहाँ पर क्या मुराद है, रसूल को किस बात का खौफ था। तवज्जो कीजिएगा, रिवायतों में तो ये बात बहुत वाज़े तौर पर बयान की कि जो खौफ, यानी यहाँ तक का जो जुमला है, खवफा अन यर्तदू, रसूल को खौफ था कि वो मुर्तद हो जाएंगे। या बाज़ रिवायतों में आया कि चूंकि ये उम्मत अपने अहदे ज़माने जाहिलियत से करीब है, लिहाजा ये वापस वहाँ पे पलट जाएगी। खूब, ये एक बड़ा एक नफ्सियाती नुक्ता जो रिवायत में बयान किया कि इंसान जो है वो जिस मज़हब को छोड़कर आया तो अब उसे टाइम लगता है नए मज़हब में एडजस्ट होने में, लिहाजा उसके पास एक सहारा है कि अगर मैं नए मज़हब में एडजस्ट नहीं हुआ तो वापस पलट जाऊंगा। इसी नफ्सियात को रिवायतों में बयान किया कि चूंकि ये अपने ज़माने जाहिलियत से करीब थे, तो इंशाल्लाह बात कोशिश करेंगे कि मज़ीद इस मतलब को आगे एक और नुक्ते की तरफ जब मैं जाऊंगा तो वहाँ पर मज़ीद बात वाज़े होगी। लेकिन ख़ुलासा यही है, बात यही है, बस किस बात का खौफ था कि ये मुर्तद हो जाएगी, इस ऐलान को मुतहम्मिल नहीं कर पाएंगे, इस ऐलान को बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। कि मैं यहाँ पर आपकी खिदमत में जुमला जो आगे जाके मुझे बयान करना है यहीं पर बयान कर दूँ कि जब हारिस बिन नोमान फहरी जब आया तो उसने जो अंदाज था उसका गुफ्तगू करने का क्या था, उसका गुफ्तगू करने का अंदाज यह था कि या रसूलल्लाह, आपने कहा अल्लाह को एक मानो, हमने मान लिया। देखें, यानी इन मुशरिकीन को जो 313 बुतों को मानने वाले थे, 313 बुतों को मानने वाले थे, यानी आप तवज्जो करें, विलायत अमीरुल मोमिन कितनी सख्त है, कितनी सख्त है विलायत अमीरुल मोमिनीन, कि खुद कुरान की एक आयत के बेरुम मुशैद, यानी वो कुआं के जिसको बंद कर दिया गया है, उसको रिवायत में तफसीर हुआ है विलायत अमीरुल मोमिनीन से, वो कुआं जो बंद शुदा है, जो पैक है, उसको तफसीर किया है विलायत अमीरुल मोमिनीन से। यानी क्या मतलब? इसका मतलब कि वो कुआं बंद है, यानी लोग उस कुएं की तरफ, उस विलायत की तरफ आमादा नहीं है, तैयार नहीं है। आप देखें, कुफार मक्का 313 बुतों की, 313 थे ना या 330 थे, अब ये 313 वो वाला अदद भी आ गया और ये भी आ गया, खुलासा के 300 से ज्यादा बुतों की परस्तिश करने वाले, वो उनके लिए दुश्वार नहीं था। तवज्जो किया आपने, यानी जिसमें उन्होंने सारी जिंदगी गुजारी वो मुश्किल नहीं थी, मुश्किल क्या थी? अमीरुल मोमिन की विलायत। ये हारिस बिन नोमान फहरी ने आकर क्या कहा, या रसूलल्लाह, आपने कहा अल्लाह एक, हमने मान लिया। देखिए, बाज औकात हमें अपने अतराफ में, मैं इशारा बहुत ज्यादा नहीं करना चाहता हूं, अपने अतराफ में भी हमें यह देखना चाहिए कि बहुत सो के लिए ना अल्लाह अहम है, ना रसूल अहम है, और तीसरा लफ्ज मैं नहीं कहता हूं, आप खुद समझ लीजिएगा, वो भी उनके लिए अहम नहीं है। वो क्या देखते हैं? वो देखते हैं भाई, शिया इमाम हुसैन का नाम लेते हैं, शिया अमीरुल मोमिन का नाम लेते हैं, तो बहुत सो को जो है वो अल्लाह, रसूल और बहुत कुछ याद आना शुरू हो जाते हैं। तो ये दर हकीकत खुदा की मोहब्बत पहले लेवल पर, दूसरे दर्जे पे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वाले की मोहब्बत, और तीसरे दर्जे पर जिससे ज्यादा इंसान करीब है, जिसको एक मोमिन आसानी से कबूल करता है,
वो क्या है, वो है आले मोहम्मद की मोहब्बत। और आले मोहम्मद की मोहब्बत में भी अगर आप देखें तो दो हस्तियां बिलखसूस, एक अमीरुल मोमिनीन अमीर कायनात सलामुल आले और एक सैयदुल शहदा सलामुल आले। इंशाल्लाह, इंशाल्लाह तो नहीं, ये इंशाल्लाह जाया हो गया क्योंकि वक्त कतन नहीं होगा, कि अगर आखिर में मौका मिला तो मैं एक रिवायत आपकी खिदमत में बयान करना चाह रहा था कि हमारा स्टेटस क्या है। कल आपने मुलाहिजा फरमाया कि मोहम्मद व अली अलैहिस्सलाम व आलेहिमा का स्टेटस क्या है, वो तौहीद के उस आला तरीन मकाम पर पहुंचे हुए हैं कि जिनको सिवाय खुदा की जात की और कुछ नजर नहीं आता, वो उनका स्टेटस है। हम अपने हद में रहें, अपने कद में रहें, उनके स्टेटस को देखकर अपना कद बढ़ाने की कोशिश ना करें वरना गर्दन कट जाएगी अगर अपने आप को कुछ समझने लगे। हमारा स्टेटस क्या है, हमारा स्टेटस यही है कि खुदावंद मुताल ने हमारे लिए मोहम्मद व आले मोहम्मद को दरवाजा करार दिया है खुदा तक पहुंचने के लिए। लिहाजा रिवायतों में आया है, ये खिताबत नहीं है, रिवायतों में आया नहनो बाबुल्ला, हम अल्लाह का दरवाजा है। क्या मतलब है हम अल्लाह का दरवाजा है? हम समझते बहुत हो गई आजादारी, बहुत हो गई गिरिया, बहुत हो गया मातम, उसके बाद उस बहुत के बाद है क्या हमारे पास? क्या वो तौहीद की मारिफत है? वो तौहीद की मारिफत है जो अमीरुल मोमिन की, यकीनी तौर पर जब मुझे नमाज पढ़नी है तो अमीरुल मोमिन को तसव्वुर नहीं करना है, रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसव्वुर नहीं करना है, अपना मुहासेबा करना है, अपनी तैयारी करनी है, अपने आप को प्रैक्टिस करवाना है कि जब मैं नमाज पढ़ूं तो खुदा की तरफ तवज्जो होनी चाहिए। लेकिन खुदा भी बेहतर जानता है कि हमारा क्या स्टेटस है। लिहाजा एक रिवायत सुन लीजिए, अजीब रिवायत है, बेहसब जाहिर मोतबर रिवायत है कि मासूम इरशाद फरमाते हैं कि खुदा ये कहता है, तवज्जो करें हमारी नमाज किस मरहले पर है, क्या स्टेटस है हमारी हमारी नमाजों का, कि हम अपनी नमाजों को नहीं मालूम कौन सी इरफानी नमाज कौन सी वलीउल्लाह वाली नमाज समझते हैं। हदीस मासूम है कि खुदा यह कहता है कि अगर मेरे बंदे की एक नमाज अगर कबूल हो जाए मैं उसकी सारी नमाजों को कबूल कर लूंगा। खुदा भी जानता है बाबा यह बंदा अब कबूल, अब वलन तो आप लोग की बात नहीं कर रहा हूं, एक जनरल मोमिनीन की बात कर रहा हूं, मोमिनीन को यही नहीं मालूम कि कबूल क्या होता है, सही क्या होता है, पहला मरहला। दूसरा मरहला कबूलियत की शराइत क्या है, किस मरहले पर कबूल हुआ करती है, किसको कहते हैं कबूल। लेकिन खुदा यह कह रहा है कि अगर मेरे एक बंदे की एक नमाज, वो अमीर कायनात जिनकी सारी नमाजें, वो आले मोहम्मद अली मुसलम जिनकी सारी नमाजें, वो इमाम सज्जाद सलाम उलाले जिनकी सारी नमाजों की मेराज क्या थी, मेराज ये है कि अगर बच्चा अगर कुएं में गिर जाए तो खुदा से तवज्जो नहीं हटती है, अगर घर में आग लग जाए तो खुदा से कोई तवज्जो को हटाने वाला नहीं है, यह आले मोहम्मद की नमाज। हमारा की हमारी क्या हैसियत है, अला आइए हाल बस तवज्जो की आपने के हमारे पास मोहम्मद आले मोहम्मद, ये खुदावंद मुताल एक खुदावंद मुताल ये मोहम्मद आले मोहम्मद की जो नेमत है ना, क्यों ये कहा जा रहा है कि तौहीद मुकम्मल हो रहा है, दीन मुकम्मल हो रहा है, इकमाल दीन हो रहा है, नेमत खुदा मुकम्मल हो रही है, किसके जरिए से, बेविलायत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के जरिए से। ये वो जरिया है, ये वो रास्ता है, ये वो बाब है, ये वो दरवाजा है जिसके जरिए से हम खुदा तक पहुंचते हैं। अब यहां पर यह नहीं है कि कोई आकर कहे मौलाना हम तो 50 साल से नमाज पढ़ रहे, हमारी तो वो इरफानी नमाज नहीं बनी, हमारी तो वो वलीउल्लाह वाली या यूं कहूंगा मुमीन वाली नमाज नहीं बनी। दरवाजे का मतलब ये नहीं है कि एक दिन मैं अली इब्न अबी तालिब बन जाऊंगा, एक दिन मैं सैयदुल शहदा बन जाऊंगा, नाउज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक। अरे हम इनके गुलामों के गुलामों के गुलाम की खाक के पैरों की खाक के बराबर नहीं हो सकते हैं। बस तवज्जो की आपने कि ये है खुदा ने जो एक सिलसिला बनाया है खुदा की जात के, एक मोतबर हदीस हुसैन बिन रोह के जरिए से कि इंसान की तखलीक जो हुई है और क्यों खुदावंद मुताल ने ये जो कुरान लकद जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम कि रसूल तुम्हारे दरमियान में जो आया है तुम्हारे ही नफ्स से आया है, तुम्हारे ही जिन से आया है, तुम्हारे ही इंसान के बशर की जिन से आया है। अब इसका फलसफा रिवायत में बयान किया है, अल्लाह यार फिलहाल मेरा मौजू नहीं है, लेकिन तवज्जो करें मसला किस बात का था, यानी उनको 300 बुतों को छोड़ना प्रॉब्लम नहीं था, उन बुतों को छोड़ना प्रॉब्लम नहीं था, नमाज प्रॉब्लम नहीं थी, रोजा प्रॉब्लम किस बात का था कि रसूल ने अपने भाई अली इब्न अबी तालिब को कैसे अपना वजीर बना दिया, कैसे वली बना दिया। लिहाजा ये एक खौफ था रसूल को, किस बात का खौफ था कि
मुनाफिकीन की जमात, तवज्जो कीजिएगा, ये हसास मसला है कि किस चीज की सिक्योरिटी, किस चीज की गारंटी खुदावंद मुताल ले रहा है, इसको जरा हम समझने की कोशिश करते हैं कि खौफ क्या था। खौफ इस बात का था कि ये, जिसमें मैंने आपकी खिदमत में पहले भी अर्ज किया था, सारे के सारे मुनाफिकीन नहीं थे, लेकिन ये बात भी याद रहे मेरे बच्चे और जवान, याद रहे, सारे के सारे सलमान भी नहीं थे, सारे के सारे अबू ज़र भी नहीं थे, एक बहुत बड़ी तादाद लेमैन की थी। लेमैन क्या हुआ करता है? लेमैन हवा के दोष पर चलता है, नारों के जोर पर चलता है। लेमैन जो होता है कि अभी आप इंशाल्लाह चंद दिनों बाद दिन आने वाला है तो आप देखेंगे ये सारे के सारे क्या है, इनको कुछ रसूल की मोहब्बत, बाबा रसूल क्या मालूम इनको क्या है, रसूल की मोहब्बत क्या है? रसूल की मोहब्बत चिरागों के जरिए से नहीं है, रसूल की मोहब्बत सजाने के जरिए से नहीं है, अगरचे ये इजहार मोहब्बत जरूर है, इजहार मोहब्बत अलग चीज है, मोहब्बत दिल का नाम है, कल्ब की कैफियत का नाम है मोहब्बत। अगर सारी उम्मत मुस्लिमा को जिस दिन तुम रोड पर लेकर आ जाओगे तो हम समझ जाएंगे कि यह है मोहम्मद के चाहने वाले सल्लल्लाहु अलैहि वाले। लिहाजा एक मुनाफिकीन के गुरोह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वाले को क्या डर था? खौफ था इस बात का कि मैं यहां ऐलान विलायत करूंगा, ऐलान विजारत करूंगा, ऐलान खिलाफत करूंगा, एक बगावत होगी और ये सारे के सारे मुशरिक हो जाएंगे। अहद जाहिलियत से करीब है, उसी जाहिलियत और बुतों की परस्तिश करना शुरू कर देंगे, जिसकी बेहतरीन मिसाल आपके पास हारिस बिन नोमान फारी का वाकया। ये फकत मुतादिद रिवायात आई है इस आयत के शान नुज़ूल में कि जो आपकी खिदमत में इंशाल्लाह बयान करूंगा, लेकिन अहले सुन्नत ने भी इस वाक़े को बयान किया है, हारिस बिन नोमान फारी का वाक़या, कि जिसको हम उल्मा से सुनते रहते हैं लेकिन अपने बच्चों जवानों के लिए पढ़ना जरूरी, वो मैं इंशाल्लाह आखिर में कोशिश करूंगा कि आपकी खिदमत में पढ़ूंगा। लेकिन बेहतरीन वाक़या है किस बात को बयान करने के लिए, कि रसूल को किस बात का खौफ था, किस बात का डर था। लिहाजा खुदावंद मुताला ने सिक्योर किया रसूल को, एक गारंटी दिलाई, एक जमानत दी, किस बात की? आप इस बात से बेफिक्र हो जाए कि ये जाहिलियत की तरफ पलट जाएंगे, ये कौम जाहिलियत की तरफ पलट जाएंगे। अब यहां पर कहने वालों ने कहा कि भाई कितने हैं, आज भी कितने हैं, नहीं, रसूल ने कितने और कसरत के एतबार से बात नहीं की थी, रसूल को खौफ था कि दीन इलाही जीरो हो जाएगा। भाई कुरान ने कहा ना, कुरान ने क्या कहा? कुरान ने कहा ऐ रसूल तुम्हारा काम हिदायत देना नहीं है, तुम्हारा काम इबलाग है, तबलीग करना तुम्हारा काम है। लिहाजा रसूल को खौफ क्या था? रसूल को खौफ था कि खुदा का दीन जीरो हो जाएगा। वो जीरो नहीं हुआ, आज तक जीरो नहीं हुआ। अब आप ये कहिए भाई परसेंटेज कितनी है? अब ये परसेंटेज कितनी है, रसूल ने कब कहा कि रसूल ने कि मुझे परसेंटेज का खौफ है? रसूल ने यह नहीं कहा कि मुझे परसेंटेज का खौफ है, या कहने वाले ने मुझे जो सवाल भेजा कि भाई पॉइंट्स या मिसाल के तौर 4-5% होंगे जो शिया होंगे इतनी बड़ी मुसलमान आबादी में, वो सारे के सारे क्या जहन्नुम में चले जाएंगे, ये मैंने कब कहा? ये सारी बातें तो मैंने नहीं कही, ये तो एक दूसरा मसला है। ये एतराज आपका अगर है तो उन रिवायतों पर है, उन रिवायतों पर है जो मोतबर रिवायात है, जिसको मैंने बोझानी की मजालिस में आपकी खिदमत में बयान किया था, वो मोतबर रिवायात है। जाके फिर छठे इमाम को पढ़ाइए कि ये सारे के सारे जहन्नुम में चले जाएंगे, मैंने वहां पर भी ये बयान किया था। याद रखिएगा मेरा बच्चा और जवान, न किसी को जन्नत भेजे न जहन्नुम भेजे, मेरा और आपका काम है दीन बयान करना और दीन समझना, दीन बयान करना और दीन समझना, ये मेरा काम है। मैं आप कुरान और हदीस से ये कह सकते हैं ये हिदायत याफ्ता है, ये गुमराह है। आप नहीं कह सकते जैसे बाज बहुत ही लिबरल लोग, व्हाइट कॉलर लोग, हम किसी को कैसे बुरा कह सकते हैं? नहीं कह सकते हम बुरा, हम बिल्कुल बुरा कह सकते हैं। जो तौहीद को ना मानता वो बुरा है, कुरान और रिवायात की रोशनी में वो बुरा इंसान है, हम उसको जहन्नुम में नहीं डाल रहे हैं, क्योंकि जन्नत और जहन्नुम के मुकसिम कौन है? सही मोतबर रिवायत है अमीरुल मोमिनीन अमीर कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहि सलातो वस्सलाम। मोतबर रिवायत, सही सनद, तवज्जो कीजिएगा, सही सनद रिवायत है कि दो मिंबर नस्ब किए जाएंगे, ये एक ही में मुतादिद मेंबर होंगे, लेकिन जाहिरन जो मुझे रिवायत याद आ रही है पहले मैंने पढ़ी थी, लेकिन चंद जुमले सुन लीजिए। एक मेंबर होगा कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वाले ऊपर वाली सीढ़ी पे होंगे और अमीरुल मोमिनीन नीचे वाली सीढ़ी पे होंगे। एक मर्तबा जन्नत का रिजवान,
जो दरोगा होगा रिजवान नाम है उसका, जन्नत की कुंजियां लेकर आएगा और रसूल की खिदमत में देगा, या रसूल अल्लाह ये जन्नत की कुंजी है ले लीजिए। आप कहेंगे मेरे भाई अली को दे दो। एक मतलब मालिक आएगा जो जहन्नुम का दरोगा होगा, कहेगा या रसूल अल्लाह ये जहन्नुम की कुंजी ले लो, रसूल फरमाएंगे मेरे भाई को दे दो। और जब आएंगे ये दो हस्तियां मैदान हश्र में, तो उस वक्त अंबिया मलाइका कहेंगे ये कौन सी हस्तियां हैं, ना मलक मुकर्रब में नजर आते हैं ना नबी मुरसल में नजर आते हैं, ये दो हस्तियां रसूल और अमीरुल मोमिन के बारे में। और जब एक मरतबा जब सिरात बिछाई जाएगी, तो रिवायत का जुमला है कि उस वक्त रिवायत का जुमला अहले सुन्नत उलमा ने इस रिवायत को बयान किया है कि उस सिरात से कोई गुजर नहीं सकेगा जब तक उसके पास विलायत अली इब्न अबी तालिब का बरातनामा ना हो। यानी हदीस क्या कह रही है, जाहिर हदीस तो ये कह रही है हजरत आदम भी नहीं निकल सकते हैं, और रिवायत मौजूद है, मैंने उन मजालिस में साबित किया था कुरान की आयात से, अहले सुन्नत की रिवायत से, शिया मोहतबर रिवायत से आपकी खिदमत में बयान किया था, नबी नहीं बन सकता जब तक तौहीद को कबूल ना करे, जब तक रसूल की रिसालत को कबूल ना करे, जब तक अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की विलायत को कबूल ना करे। लिहाजा उसको सपोर्ट करार देते हुए इस हदीस का अगर हम माना करें तो माना यह बनेगा कि कोई नबी भी पुले सिरात से गुजर नहीं सकता जब तक विलायत अली इब्न अबी तालिब का पासपोर्ट ना दिखा दे। हो बस ये अमीरुल मोमिन की विलायत को तहम्मुल करना आसान काम नहीं है, बुतों को छोड़ना आसान है, नमाज पढ़ना आसान है, रोजा रखना आसान है, सब करना आसान है। खुदावंद मुताल ने भी मयार और मिलाक और क्राइटेरिया तौहीद को नहीं करार दिया, रिसालत को नहीं करार दिया, बल्कि विलायत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम को करार दिया। ये रिवायत देखिए, रिवायत देखिए, खुद ये रिवायत बयान करती है, ये खुद रिवायत बयान करती है। अमीरुल मोमिनीन सलामुल्लाह अलैह जब जाएंगे, जब तकसीम हो रही होगी जन्नत और जहन्नुम की, अमीरुल मोमिनीन फरमाएंगे अब ये रिवायत सुए इस्तेफादा करने वाले सुए इस्तेफादा करे तो मेरा कोई कसूर नहीं है, मैं रिवायत पढ़ रहा हूं जो इमाम ने फरमाया, सही सनद रिवायत है कि इमाम फरमाएंगे जहन्नुम से मुखातब होकर खुजी हाजा अदूवी, जहन्नुम से मुखातब होकर कहेंगे ए जहन्नुम इसको ले लो ये मेरा दुश्मन है, और जन्नत से मुखातब होकर कहेंगे इसको ले लो इसको अपने अंदर ले लो ये मेरा दोस्त है। बस अमीरुल मोमिनीन की विलायत आसान नहीं है, खुदावंद मुताल इम्तिहान लेना ना, इम्तिहान लेना, किसी तरह भी इम्तिहान ले, नमाज के जरिए से इम्तिहान लेना, नमाज के जरिए से ले ले रोजे, खुदावंद मुताल अगर अमीरुल मोमिनीन की विलायत के जरिए से इम्तिहान ले रहा है तो आपको और मुझे परेशानी कहाँ है, हम कोई अली की विलायत को तौहीद से थोड़ी बढ़ा रहे हैं, हम तो उसी खुदा की अजमत को बता रहे हैं, खुदा की मर्जी है अपनी तौहीद के अकीदे के जरिए से इंसानों का इम्तिहान ले, रसूल की रिसालत के जरिए से खुदा का इम्तिहान दे, या अली की विलायत के जरिए से खुदा का इम्तिहान लोगों का इम्तिहान ले, ये खुदा की मर्जी है या नहीं है, इन्नल्लाह अला कुल्ले शैइन कदीर है या नहीं है, खुदा की मर्जी है, इन्नल्लाह अला कुल्ले शैइन कदीर, इसीलिए बाज रिवायतों में कि जो हमारी फजीलतों का इनकार करने वाला है वो मुशरिक है। क्यों मुशरिक है भाई, अहले बैत की विलायत और अहले बैत की फजाइल का खुदा के शिर्क के साथ क्या ताल्लुक है, शिर्क ये है कि खुदा आधे अहकाम तुझसे लेंगे आधे खुद बनाएंगे, इसी को कहते हैं ना शिर्क, शिर्क यानी तौहीद के साथ किसी को मिला देना। बस लिहाजा रिवायत में बयान किया जो हमारे फजीलतों का इनकार करने वाला मुशरिक है, अल्लाह ये हाल। बस तवज्जो फरमाया आपने कि कहने का मकसद क्या है, कहने का मकसद ये खौफ किस बात का था कि ये सारी की सारी कौम मुर्तद हो जाएगी, खुदा सिक्योर कर रहा है, सिक्योरिटी दे रहा है, जमानत ले रहा है, गारंटी ले रहा है, जो भी आपको नाम देना हो कि खुदा ये कर वल्लाहु यासिमु, इन मुनाफिकीन से जिनसे डर है, जिनसे डर है कि ये सारे के सारे दोबारा अपने अहद जाहिलियत में, अपने जमाने जाहिलियत में उन्हीं बुत परस्तों की तरफ पलट जाएंगे, खुदा ने कहा कि नहीं ये जमाना ये वक्त नहीं आना दूंगा, हाँ ये वक्त जरूर आएगा, इससे कोई ये मखलूत ना करे तवज्जो करें, ये क्या करूं मैं सारे मसाइल को तो यहां पर आज ही बैठकर सारे हल नहीं कर सकता हूं, इसका मतलब ये नहीं है कि इर्तदन्नास इल्ला सलासा, एक दुरूद पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, इर्तदन्नास इल्ला सलासा के सारे के सारे लोग मुर्तद हो गए सिवाय तीन के या सात के,
कि जिन्होंने अमीरुल मोमिनीन की मुखालिफत की थी, बोलो कुछ लम्हे के लिए, बोलो कुछ ज़माने के लिए, बोलो कुछ सानियों के लिए, बोलो कुछ सेकंड्स के लिए अमीरुल मोमिनीन की विलायत के बारे में, अब क्या था वो, किस किस्म का शक था। बहरहाल रिवायतों में तो ने इसको बयान किया, न इसको बयान किया जा सकता है, लेकिन लेवल है, ये लेवल है कि क्या किस किस्म का शक और शुबा पैदा हुआ। अब वहां पर जो इर्तदा का मसला आया है, वो इर्तदाद अलग चीज है, वो इर्तदाद अलग है, वो वाकई हो गया, उसकी गारंटी नहीं थी। जो रसूल को खौफ था, वो खौफ क्या था, ये लोग तौहीद परस्त भी नहीं रहेंगे, ये सारे के सारे मुशरिक हो जाएंगे, यानी वो मुशरिक हो जाएंगे, वाकई मुशरिक हो जाएंगे। मुशरिक के खुद दरजात हैं, मुशरिक के दरजात हैं। एक दफा खुदा के साथ किसी और की इताअत करने वाला हो, ये भी मुशरिक है। एक दफा इंसान, अब जैसे इल्मे कलाम में गुफ्तगू की जाती है, तौहीद के मुख्तलिफ अकसाम हैं, इबादत में तौहीद, इताअत में तौहीद। इताअत में तौहीद यानी क्या मतलब, इताअत में तौहीद का मतलब क्या है, इताअत में तौहीद का मतलब है कि हम खुदा की इताअत करें, सिर्फ और सिर्फ खुदा की इताअत करें, और जिसको खुदा की, जिसको खुदा ने कहा है कि उनकी इताअत करें। लिहाजा हम तीन लोगों की इताअत करते हैं, तीन गुरोह की इताअत करते हैं, अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्र मिनकुम सदकल्लाहुल अलीउल अज़ीम। अगर इनकी इताअत में किसी और की इताअत को लेकर आ जाए तो ये क्या होगा, शिर्क होगा, मुशरिक होगा। अब वक्त नहीं है, जो आमतौर पर एक जहन में सवाल पैदा होता है, फिर ये तकलीद कहां खड़ी है, फिर मर्जी की इताअत कहां है। नहीं, मर्जी की इताअत नहीं हुआ करती है, मर्जी की इताअत नहीं हुआ करती है। मर्जी दर हकीकत क्या करता है, मर्जी दर हकीकत हमारे लिए एक सर्विस देता है, तवज्जो कीजिएगा, मर्जी हमारे लिए एक खिदमत अंजाम देता है, एक सर्विस देता है। वो क्या सर्विस देता है, हमारे पास तो टाइम नहीं है, हमारे पास तो फुर्सत नहीं है कि हम कुरान और आले मोहम्मद की रिवायतों से हुक्म खुदा को निकालें, लिहाजा खुदावंदे मुताल ने भी ये हमारे लिए जायज करार दिया, कुरान और रिवायात से ये बात साबित शुदा है, जायज करार दिया कि आप एक वसीला बना सकते हैं। किस चीज का वसीला बनाए, किस चीज को वसीला बनाए, मुज्तहिद को वसीला बना रहे हैं, मुज्तहिद मकसद नहीं है। आजादारी जो बाज़ लोग कहते हैं आजादारी वसीला है, नहीं, आजादारी खुद है मकसद है, लेकिन मुज्तहिद तो खालिसतन वसीला है। किस चीज का वसीला है, अल्लाह की इताअत के लिए, रसूल की इताअत और आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम की इताअत का वसीला है। अगर मुझे खुदा की इताअत करनी है, रसूल की इताअत करनी है, आले मोहम्मद की इताअत करनी है, मुझे कैसे पता चले, मेरे पास तो फुर्सत नहीं है, मेरे पास तो टाइम नहीं है। लिहाजा फुकहा आप कहते हैं वो मुज्तहिद होना चाहिए, जामे शराइत होना चाहिए, वो कुरान और हदीस से हुक्म खुदा निकालने में माहिर होना चाहिए, आलम होना चाहिए। लिहाजा जरूरी है, फुकहा कहते हैं ऐसे मर्जे की तकलीद करो, ऐसे मुज्तहिद की तकलीद करो जो आलम हो। आलम यानी क्या मतलब, यानी ये भी मुज्तहिद है, ये भी मुज्तहिद है, ये भी मुज्तहिद है, ये भी मुज्तहिद है। मुज्तहिद किसको कहते हैं, जो कुरान और हदीस से हुक्म खुदा निकाल सके। ये खेल नहीं हुआ करता है, ये मजाक नहीं हुआ करता है। पहले एक बार मैंने कहा था इश्तिहाद किसको कहते हैं, अब इश्तिहाद की डेफिनेशन ये तो बुजुर्गान बयान कर रहे हैं, अगर किसी को बुरा लगे तो उनको सुनाए, मुझे ना सुनाए। मुज्तहिद किसको कहते हैं, मुज्तहिद क्या होता है, कितनी जहमत उठाता है, सुई से कुआं खोदना, इसको कहते हैं इश्तिहाद, सुई से कुआं खोदना। कितना टाइम चाहिए इसके लिए, फिर वो इधर उधर नजर नहीं आएगा, फिर वो सिर्फ उसे उसका कंसंट्रेशन कहां होगा, उसका कंसंट्रेशन कुरान रिवायात आयात रिजाल उसूल ये सारी चीजों में जो जो चीजें हुक्म खुदा बयान करने के लिए जरूरी है वो वहां पर नजर आएगा। अब ये मुज्तहिदीन या ज़ियाउद्दीन इराकी का जुमला है अल्लामा बेबाली के, जो नकल हुआ है कि इश्तिहाद क्या है कि सुई से कुआं खोदना। टाइम कितना चाहिए, मेहनत कितनी चाहिए, कुदरत और ताकत और हौसला कितना चाहिए। अल्लाह ये हाल बस खुलासा करो अपनी बातों का कि रसूल को यह खौफ था, रसूल को यह खौफ था, बस वो खौफ खुदा ने सिक्योर कर दिया कि ये कोई सारी की सारी उम्मत काफिर नहीं हो गई, काफिर नहीं हो गई। अब रह गई ये नुक्ता कि ये जो रिवायत पढ़ी जाती है कि शिया शिया विलायत, अगर विलायत नहीं तो ये नहीं और ये नहीं, तो इसका मैंने बड़ा मुफसल जवाब दिया था उस आखिरी मजलिस में, लेकिन खुलासतन एक बात कह दूं, सही सनद मोहतबर रिवायत है कि इमाम इरशाद फरमाते हैं, इमाम सज्जाद ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम
यानी विलायत की अर्जिश और कीमत को पहचानिए, विलायत की अर्जिश और कीमत को पहचानिए कि इमाम क्या फरमाते हैं, लव अन्न रजुलन उम्मेरा मा उम्मेरा नूह फी कौमी ही, कि अगर कोई शख्स, कोई एक मर्द, अगर हम मिसाल दे रहे हैं, एक मिसाल दे रहे हैं कि अगर कोई एक मर्द, एक आइडियल इंसान दिखा रहे हैं, आइडियल मोमिन नहीं कह रहा हूं, इसके मोमिन बगैर विलायत के नहीं बन सकता है, ये मेरा जुमला नहीं, ये 41 उलमा वाली जो किताब जहां पर हाशिए थे, जिन्होंने इत्तेफाक किया साहिब उर्वतुल वुस्का सैयद मोहम्मद यजदी काजिम तबातबाई के, कि मोमिन कौन हुआ करता है जो 12 इमामों की विलायत और इमामत को मानने वाला हो, जो 12 इमामों की विलायत, यानी 150 साल के 42 उलमा ने इस बात की मोहर लगाई है कि मोमिन वो हुआ करता है जो 12 इमामों की विलायत और इमामत को कबूल करने वाला हो। अब मोतबर रिवायत, सही सनद रिवायत, इमाम क्या इरशाद फरमाते, चौथे इमाम फरमाते हैं कि अगर कोई मर्द, अगर कोई मर्द क्या, कि अगर उसकी उम्र हजरत नूह की उम्र के बराबर हो जितनी हजरत नूह ने अपनी कौम में तबलीग के लिए लगाई, यकूमुल लैल व यसूमुन नहार, सारी जिंदगी रोजा रखा, सारी जिंदगी रात को इबादत करता रहा, फी मकाम हतीम, हतीम के मकाम पर जो रूह जमीन में सबसे अफजल तरीन मकाम है। इमाम फरमाते हैं अगर वो, अगर विलायत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम को अगर नहीं मानता, लम यनफाहु शैअन, तो इमाम फरमाते हैं, इमाम फरमाते हैं, मैं नहीं कह रहा हूं, ये कोई खतीब नहीं कह रहा है, इमाम मासूम मोतबर सही सनद रिवायत है, सही सनद रिवायत है, इमाम फरमाते हैं कि उसको उसका कोई अमल उसे नफा नहीं देगा। कोई अमल में क्या चीज दाखिल है, कोई अमल में तौहीद भी दाखिल है, उसको उसकी तौहीद का कोई फायदा नहीं होगा, उसको उसकी तौहीद का फायदा नहीं होगा। खूब अब जाके छठे इमाम को पढ़ाइए, मौला के सारे जहन्नुम में जाएंगे, मुझे क्या मालूम, मैं तो छठे इमाम की हदीस को बयान किया, मोतबर हदीस, सही सनद हदीस, और फुकहा का इजमा है इस बात के ऊपर, मैंने आपकी खिदमत में वहां पर तफसील के साथ बयान किया था। लम यन फोशाही का मतलब क्या है, उसको उसकी तौहीद का भी एडवांटेज हासिल नहीं होगा। अब सारे के सारे कहां जाएंगे, मैं अपने बच्चों और जवानों से भी ये कहता हूं, नहीं जहन्नुम ना बांटे, वो आपका मौला बांटेगा, जन्नत आपका मौला बांटेगा, ये मेरा और आपका काम नहीं है, मेरा और आपका काम क्या है, हकीकत को, दीन को हासिल करें, जब परफेक्ट दीन आ जाए ना तो कहें ये हिदायत है, और इससे हटकर जो कुछ है वो गुमराही है, जो कुछ है वो गुमराही है। अब जरूरी नहीं है हर शख्स जहन्नुम में जाए, कौन जाएगा कौन नहीं जाएगा रिवायत बयान कर दिए, अब मुस्तज़फ है ऐसा शख्स कि जिस तक दीन नहीं पहुंचा वगैरह वगैरह, ये ऐसे मसाइल हैं कि मेरा बच्चा और जवान याद रखिएगा, कब्र में इससे सवाल नहीं पूछा जाएगा, कब्र में इससे मुतालिक सवाल नहीं किया जाएगा कि किसको मुझे जन्नत में भेजना है, किसको जहन्नुम में भेजना है, नहीं, ये पूछा जाएगा हिदायत की डेफिनेशन क्या है, गुमराही की डेफिनेशन क्या है। बस तवज्जो किया आपने कि ये खौफ था और इसको सिक्योर किया, और ये हमें सामने नजर भी आता है। अब आपकी खिदमत में एक मैंने जुमला कहा था, तवज्जो करें, एक दुरूद पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, तवज्जो कीजिएगा कि खुदा का अंदाज देखें, खुदा का टोन देखें, कितना सख्त टोन है, कितना शदीद टोन है। कल मैंने आपकी खिदमत में एक जुमला कहा था, उससे मदद लूं मैं, क्या जुमला कहा था, ये आयत कब नाजिल हुई है, आखिरे दौर में नाजिल हुई है, आखिरे दौर में नाजिल हुई है, यानी रसूल अपनी 90% सर्विस को दे चुके हैं, रिसालत के काम के 90 से ज्यादा कामों को अंजाम दे चुके हैं, बिलखसूस इस आयत के वक्त तो 99% कामों को अंजाम दे चुके हैं। लेकिन आप टोन देखें खुदा का, लहन देखिए खुदा का, या यो रसूल बल्लिग मा उन्ज़िल इलैका मिन रब्बिक व इन लम तफअल फमा बल्लगता रिसालता। आपके मौलाना आपने शिद्दत डाल दी, जब हम कुरान पढ़ते तो उसमें तो ये शिद्दत नहीं होती है, लेकिन तर्जुमा पढ़ दूं आहिस्ता से, आहिस्ता से पढ़ लेता हूं, ए रसूल पहुंचा दीजिए उस चीज को जो आप पर नाजिल किया गया, अगर आपने नहीं पहुंचाया ना, 23 साल जिसने पत्थर खाए, जिसके लिए कांटे बिछाए गए, जिसकी पीठ पर ओझड़ी डाली गई, अरे ये तो वो वक्त था कि खुदा एजाज दे, खुदा शाबाश दे, लेकिन खुदा इस टोन में गुफ्तगू कर रहा है, नहीं अभी अपने
मैं कोई रिजल्ट नहीं देना चाह रहा हूं, रिजल्ट का इंतजार कीजिएगा, कि खुदा इस लहन में इस टोन में गुफ्तगू कर रहा है। 23 साल जिस इंसान ने हरीसुन अलैकुम, रिवायत मोतबरा अलामा बिबाली के रसूल, ये ताहा वाली जो आयत है, इस आयत के नाजिल होने से पहले जानते हैं रसूल मुस्तहब नमाज किस तरह पढ़ा करते थे? एक टांग पे खड़े रहकर पढ़ा करते थे, इबादत में इस तरह अपने आप को मशक्कत में डालते थे। एक जुमला है, रिवायत का जुमला है कि अफजलुल आमाल अहमजुहा, कि अफजल आमाल वो है जो इंसान सख्ती के साथ अंजाम दे, जहमत के साथ अंजाम दे। और आप जानते हैं कि रसूल इबादत इलाही के इंतहा से ज्यादा मुश्ताक और शौकीन, की रिवायत एक बयान की थी मैंने, वहीं पर एक रिवायत बयान की थी। क्या रिवायत बयान की थी? जब नमाज का वक्त आता था ना, जब नमाज का वक्त आता था, नमाज का वक्त आता था, तो मासूम इरशाद फरमाते कि रसूल ये कहते थे कि मैं चाहता हूं कि सबसे पहले खुदा की बारगाह में मेरी नमाज जाए। इतना अव्वल वक्त का ख्याल, इतना अव्वल वक्त का ख्याल। और मुस्तहब है कि जितना वक्त से करीब तर इंसान नमाज पढ़े, ये ज्यादा अफजल है। ऐसा नहीं कि आज अगर जमात मिस हो गई तो अब 10 बजे नमाज पढ़ेंगे, अब 9 बजे नमाज पढ़ेंगे, अब आराम से नमाज पढ़ेंगे, अब तो जमात मिस हो गई है, ये अव्वल वक्त नहीं। जितना वक्त से करीब तर हो उतना ज्यादा अफजल है, उतना ज्यादा सवाब है। अब वो फजीलत किसे कहते हैं, अफजल वक्त किसे कहते हैं, ये फिक्की अलग गुफ्तगू है। लेकिन बहरहाल ये रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कि इस तरह इबादत इलाही के मुश्ताक हैं, शौक रखने वाले, कि तारीख में उनके जो हालात जिंदगी बयान किए जाते हैं, वो रसूल। अब इतनी खिदमत की, इतनी खिदमत की, खुदा गुफ्तगू किस तरह कर रहा है? या यो रसूल बल्लिग मा उनजिल इलैक मिन रब्बिक व इन लम तफअल फमा बल्लगता रिसालता। बस थोड़ी सी तवज्जो चाहिए, थोड़ी सी तवज्जो चाहिए, तवज्जो कीजिएगा। ये अंदाज कल मैंने थोड़ा सा इशारा किया था, आज वजाहत देना चाहता हूं। ये अंदाज इल्लम तफअल फमा बल्लगता रिसालता। एक शख्स आपका एम्प्लॉय है, 25 साल पुराना तजर्बा है आपको उसके साथ, सारे काम बड़ी एक्यूरेसी के साथ अंजाम दिया है, एक्यूरेसी अच्छा नहीं, बहुत ही परफेक्ट काम अंजाम दिया, 25 साल से आपका खिदमत गुजार है, आपका एम्प्लॉय है, 25 साल से आपकी खिदमत कर रहा है, सही है, कोई बात नहीं, उस पर भरोसा है आपका, एतमाद है। अब 25 साल के बाद आपको आपका एक ऐसा इंपॉर्टेंट तरीन काम, जो आपकी जिंदगी में कभी ऐसा इंपॉर्टेंट काम आया ही नहीं है, अब उसे आपके ऑफिस से रिलेटेड आप दे रहे हैं उसे, आप उसे वो काम दे रहे हैं, क्या कहकर दे रहे हैं? ये कहकर दे रहे हैं कि मैं तुमको ये काम दे रहा हूं, ये काम दे रहा हूं तुम्हें। लेकिन याद रखना, वो 25 साल की सर्विस एक तरफ, वो 25 साल की खिदमात एक तरफ, ये काम एक तरफ। अगर तुमने ये काम नहीं किया ना, तो वो 25 साल का काम सिर्फ रहे, 25 साल का काम सिर्फ रहे। अच्छा, ये बॉस ये बता रहा है, इसको कुछ और नहीं समझाना चाह रहा है, सिर्फ ये समझाना, तवज्जो कीजिएगा, सिर्फ ये समझाना चाह रहा है कि ये काम परफेक्शन के साथ होना चाहिए, ये समझाना चाह रहा है, सही तरीके से होना चाहिए। अब सवाल करता हूं मैं आपसे, अगरचे एतबार का तो बंदा है, 25 साल का तजर्बा है, 25 साल की खिदमत है, लेकिन काम इतना इंपॉर्टेंट है, कहीं ऐसा ना हो कुछ गड़बड़ कर दे, खराब कर दे काम, तो उसको ये लहन कब इस्तेमाल करना पड़ा, ये टोन, ये अंदाज कब इस्तेमाल करना पड़ा कि 10% काम बड़ा इंपॉर्टेंट है, 10% चांस है, 5% चांस है कि शायद ये खराब कर दे, लिहाजा आपको ये टोन इस्तेमाल करना पड़ा। कौन सा? कि अगर इस काम में अगर खता हुई तो याद रखना ऐसा है जैसे 25 साल में से कोई काम अंजाम नहीं दिया, सही। अब आइए यहां पर, यह मैं भी शिया वाला माना कर रहा हूं, शिया वाला, टाइम मिला तो अहले सुन्नत वाला माना करूंगा, जो इंपॉर्टेंट माना था। शिया वाला माना क्या है? या यो रसूल बल्लिग, पहुंचा दीजिए, किस चीज को? विलायत अली इब्न अबी तालिब को। इल्लम तफल, 22 साल, 22 years रसूल ने वो खिदमत अंजाम दी, और किस तरह अंजाम दी? खुदा मुझसे ज्यादा बेहतर जानता है। गुफ्तगू का अंदाज, ए रसूल पहुंचा दीजिए विलायत अली इब्न अबी तालिब को। इल्लम तफल, अगर ये नहीं पहुंचा, फमा बल्लगता रिसालता,
तो गोया आपने रिसालत का सिफर कोई काम है। ये भाई कुरान का माना कर रहा हूं। आप कहें मौलाना किसी रिवायत में आया, नहीं रिवायत की जरूरत नहीं है इसके लिए। अगर मैं कहूं कि कुरान से लेना है, आले मोहम्मद से लेना है, कुरान से लेना है, आले मोहम्मद से लेना है, अब लोग मैसेज करते हैं मौलाना वो जो जुमला कहा वो कौन सी हदीस में आया, नहीं कुछ कुरान और हदीस से माना समझना इज्तिहाद इसी को कहते हैं। यही चीज आप क्या समझते हैं, अगर गलत कह रहा हूं तो आप मुझे कहते हैं नहीं मौलाना ये बात समझ में नहीं आ रही है क्या, कि इल्म तफल फमा बल्लगता रिसालत, अगर आपने ये काम नहीं किया तो आपने रिसालत का कोई भी काम सिफर हो गया, तौहीद सिफर, रिसालत सिफर, नमाज रोजा हज ज़कात सब सिफर, सब जाया हो गया, सिफर हो गया। क्या करूं, हर बात के लिए दिल चाहता है कि कोई हदीस बयान करूं लेकिन बहरहाल वक्त नहीं है। मैंने इशारा किया था परसों की मजलिस में, उमूमी मजलिस में, जो उमूमी मजलिस थी ना उसमें मैंने इशारा किया था, ये तौहीद विलायत के बगैर ये हदीस ना भी होती ना, ये आयत कुरान कह रही है इल्लम तफल फमा बल्लगता रिसाला, यानी तुम्हारा तौहीद का बयान सिफर हो गया। रिसालत कौन सी तौहीद, नहजुल बलागा की तौहीद, शेख सदूक ने जहां आयमा अथार इस्लाम की किताबें तौहीद लिखी वो तौहीद, या ये तौहीद जो लोगों ने अपने जहनों से तौहीद बनाई है। लिहाजा खुदा को चाहिए परफेक्ट तौहीद, परफेक्ट रिसालत, परफेक्ट नमाज। अच्छा परफेक्ट नमाज, खाली नमाज भी नहीं, कौन सी नमाज, वो नमाज। अच्छा मैं एक जुमला कहता हूं तो लोग कहते हैं इसे मौलाना ने साबित किया कि नमाज में, अब मैं जुमला कह रहा हूं कोई बात नहीं, मेरे दुश्मन बने तो बने, मगर मैं कोई दोस्त बनाने के लिए थोड़ी बैठा हूं। लोग कहते हैं मौलाना आपने बात की, मौलाना की बात से साबित हो गया कि नमाज में शहादत सालिसा जायज है, नहीं ये तो फुकहा का काम है, ये मेरा काम नहीं, मैं क्या साबित करूंगा, ये फुकहा का काम है। नहीं लेकिन ये बात जरूर है कि अकीदा है विलायत नहीं तो नमाज कहां है, यह मैंने आपको बता दिया। अगर अकीदे विलायत नहीं, यही रिवायतों से पता चलता है कि अगर विलायत नहीं तो क्या है इबादत, वो आपने मुलाहिजा फरमाई। बस अब ये अंदाज तवज्जो कीजिएगा, ये अंदाज रसूल का, कुरान का, क्या अंदाज, इल्लम तफल। सवाल करता हूं मैं, वो याद है ना मिसाल, 25 साल की खिदमत वाली सर्विस वाली याद है ना, आपका एम्प्लॉय 25 साल का मिसाल याद है ना, आपने वहां पर वो टोन क्यों इस्तेमाल किया, इतना वफादार एम्प्लॉय है, इतना वफादार खिदमत गुजार है, लेकिन उसके बावजूद आपने सख्त टोन में बात की, उसे सख्त लहजे में बात की कि शायद मुमकिन वो जॉब छोड़कर चले जाए, अरे ये मुझे 25 साल का सिला दिया, तवज्जो कर रहे हैं मेरे साथ। अब सवाल, क्या यहां पर खुदा को नाउजुबिल्ला मिन जालिक अपने हबीब पर एतमाद नहीं था, तवज्जो कर रहे हैं, क्या अपने हबीब पर एतमाद नहीं था कि खुदा इस लहजे में गुफ्तगू कर रहे हैं। अरे जिसने उस जमाने में तौहीद बयान की, जहां ना जान महफूज, ना माल महफूज, ना आबरू महफूज, ना घर वाले महफूज, लेकिन रसूल ने किसी चीज की परवाह नहीं की, तारीख ने ज़ईफ से ज़ईफ रिवायत ने किसी चीज ने नहीं बयान किया कि रसूल को कोई खौफ पैदा हो गया हो, नहीं। जब रसूल का शागिर्द अली इब्ने अबी तालिब नंगी तलवारों में सो सकता है तो फिर रसूल, लिहाजा ये अंदाज क्यों इस्तेमाल किया, एतबार का मसला नहीं है, उम्मत को बताना मकसूद है, उम्मत को बताना है काम कितना इंपॉर्टेंट है, ये ख्याल करके मत बैठ जाना कि हम अल्लाह अल्लाह सुभान अल्लाह कर रहे हैं तो बस नजात हो गई। न तुम्हारी तौहीद फायदा देगी, न तुम्हारी रिसालत फायदा देगी, न तुम्हारा नमाज और रोजा और हज और ज़कात फायदा देगा। जब रसूल से, भाई दो ही वजह है ना, एक वजह क्या कि एतबार नहीं है, एतमाद नहीं है, एक ये कि नहीं उम्मत को बताना है, उम्मत को बताना है, उम्मत को बताना है, या यो रसूल पहुंचा दीजिए, एक रिसालत का काम पहुंचा दीजिए, एक भी नहीं पहुंचाया तो कुछ भी नहीं पहुंचाया। अच्छा कुछ भी नहीं पहुंचाया, यहां तो बड़ा सेट हो गया, ये तो बड़ा अच्छा लग रहा है कि अगर ये काम नहीं किया तो कोई भी काम नहीं, ये नहीं कोई भी एक काम नहीं किया तो छोड़ दें, इसके तर्जुमे को छोड़ दें, बस सदक अल्लाह। आखिरी जाते जाते एक बस 5 मिनट की गुजारिश है कि थोड़ी सी तवज्जो कर लें, क्या कहा रसूल से, एक काम भी अगर आपने नहीं किया तो ऐसा है जैसे आपने कुछ भी नहीं किया, एक काम भी अगर नहीं किया तो कुछ भी नहीं किया। कुरान किससे कह रहे हैं, रसूल से। आपकी खिदमत में भी बताया ना मैंने, ये टोन कब इस्तेमाल किया जाता है, जब
कब टोन इस्तेमाल करते? जब भरोसा भरोसा ना हो तो ना। तो हमारे पास तो जो हमने तर्जुमा किया वो तो तर्जुमा सही हो गया। क्यों? रसूल को के ऊपर अदम एतबारी की बात नहीं है, बल्कि उम्मत को बताना था। यहां रिसालत का इबलाग, रिसालत की तबलीग उम्मत का काम नहीं है कि उम्मत को बताना हो। तवज्जो कर रहे हैं? अगर एक काम भी नहीं किया तो आपने रिसालत का, ये किससे किसका काम है? ये तो रिसालत का काम है। आपके मौलाना, हमारे पास कुरान की आयत है, क्या लइन अशरकत लयहबतन अमलुक, कुरान की आयत है, कुरान की आयत है। अब यहां पर बहुत सारे मसलों को मैं दो मिनट में सॉल्व कर दूं आपके, एक हदीस की रोशनी में, मैं नहीं सॉल्व करूंगा, हदीस सॉल्व करेगी। कुरान की आयत क्या है? कुरान की आयत ये, लइन अशरकत लयहबतन अमलुक, लयहबतन अमलुक। कुरान कह रहा है रसूल से मुखातब होकर, ए रसूल अगर आपने शिर्क किया तो सारे के सारे आमार हब्त हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे, सिफर हो जाएंगे अगर शिर्क किया। ओ खुदा रसूल से ये कह रहा है शिर्क शिर्क शिर्क? वो जो मुजस्समा मुवाहिद हो, फरिश्तों ने जिससे तौहीद सीखी हो, उससे ये अंदाज? मासूम से सवाल किया, मौला बड़ा टफ मसला ही है, मुश्किल मसला है कि कुरान इस अंदाज से गुफ्तगू कर रहा है, कुरान इस अंदाज से गुफ्तगू कर रहा है, लइन अशरकता लयहबतन अमलुक, कि अगर आपने शिर्क किया, रसूल से मुखातब हो रहा है कुरान, अगर शिर्क किया तो सारे के सारे आमाल हब्त हो जाएंगे, जब्त हो जाएंगे, सिफर हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे। इमाम फरमाते हैं नजल अल कुरान बे इया का आनी वस्मई जारा। क्या फरमाते इमाम? सारे आयात जहां पर भी कुरान मुखातब हो रसूल से और बात ऐसी हो जो हजम मोमिन को, हाँ गैर मोमिन को छोड़ दे, मोमिन को हजम होने वाली ना हो, इमाम उसको जवाब दे रहे हैं। कुरान ने एक और मकाम पर, ये आयत में मुझे पढ़ना था, टाइम खत्म हो गया, वक्षव फला तक्ष फला तक्षव नास वक्षवनी, लोगों से मत डरो मुझसे डरो। रसूल को कह रहे लोगों से मत डरो मुझसे डरो, इमाम जवाब दे रहे हैं। इमाम कह रहे हैं नजल अल कुरान, कुरान नाजिल हुआ है इस सुन्नत पर। कौन सी सुन्नत? अब मैं तर्जुमा कर देता हूं आसान अल्फाज में, कुरान की सुन्नत क्या है? कुरान की सुन्नत ये, बेटी को सुना बहू सुन ले। रसूल को कहो उम्मत सुन ले, रसूल को नहीं सुनाना है, ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये इमाम मासूम कह रहे हैं। कुल कुरान की नहज यही है, कुल कुरान की नहज यही है। आपने तवज्जो किया कि विलायत अमीरुल मोमिनीन मुश्किल थी, विलायत अमीरुल मोमिनीन मुश्किल थी। आया हारिस बिन नौमान फारी, या रसूल अल्लाह ये आपने जो बात कही है अली की विलायत के बारे में, ये आपने अपनी तरफ से कही है या अल्लाह की तरफ से कही है? यानी आप उस जमाने के मुसलमानों की मेंटेलिटी देखें। अब मैं उस जमाने की बात कर रहा हूं, इस जमाने की छोड़ दें, उस जमाने के मुसलमानों की मेंटेलिटी जरा देखिए। या रसूल अल्लाह ये जो आपने बात कही है आप अपनी जानिब से कह रहे हैं या खुदा की जानिब से कह रहे हैं? रसूल ने कह दिया, जो कह रहा हूं ना खुदा की तरफ से कह रहा हूं। अली की विलायत बर्दाश्त नहीं हुई, मर जाना बर्दाश्त हो गया। आप देखिए अली की विलायत कितनी सख्त है, क्या दुआ की? अल्लाहुम्मा इनकान हाजा हुवल हक फअम्तिर हिजारत मिनस समा, कि खुदाया अगर ये रसूल जो कह रहे हैं ना कि रसूल ही का रसूल का फरमान ही तेरा फरमान है, अगर ये हक है ना खुदा आसमान से पत्थर को भेज में हलाक हो जाऊं। यानी अली की विलायत काबिल बर्दाश्त नहीं है, अली की विलायत काबिल बर्दाश्त नहीं है। खुदा की, खुदा का शुक्र अदा करें, खुदा का शुक्र अदा करें, क्या नेमत से खुदा ने नवाजा है। सारी जिंदगी सजदे में अगर सर रख दें, अल्योम अकमल तो लकुम दीनकुम, रिवायत का जुमला अल्योम अकमल तो, इस रिवायत, इस आयत के ज़िल में भी गुफ्तगू करनी थी लेकिन बस आपको बहुत खस्ते हो गए, बहुत थका दिया मैंने, लेकिन सुन ले बस। अल्योम अकमल तो लकुम दीनकुम व अतमम तो अलैकुम नेमती बे विलायत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम।
खुदा अपनी नेमत तौहीद को मुकम्मल कर रहा है। दीन क्या है? तौहीद के अलावा कुछ और है? तौहीद के अलावा कुछ नहीं है दीन में, सब कुछ तौहीद है। आले मोहम्मद से मोहब्बत क्या है जो खुदा तक पहुंचाने वाली है, सब तौहीद है। खुदा कह रहे हैं वो अतममतु अलैकुम नेमती, अपनी नेमत को, कौन सी नेमत? खाने की नेमत, पीने की नेमत, घर की नेमत, गाड़ी की नेमत, सवारी की नेमत, कौन सी नेमत? तौहीद की नेमत को मुकम्मल कर रहा हूं अली की विलायत के जरिए से। खुदा रहा अपने बच्चों जवानों को पढ़ाइए, नमाज पढ़ाइए, रोजा, जाहिर ये तो दीन है, लेकिन देखिए ना कहीं आले मोहम्मद के दर से अगर 1 डिग्री, 1 डिग्री भी अगर मुनहरिफ नजर आए ना, टोक दें, राह-रास्त पर लेकर आए। अली की मोहब्बत, आले अली की मोहब्बत। और ये गिरिया क्या है? गिरिया क्या है मगर मोहब्बत के अलावा कुछ और है? हम क्यों रोते हैं? قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى, पर अमल कर रहे हैं और क्या कर रहे हैं? बस आपने तसव्वुर किया, तवज्जो किया आपने कि करबला क्या है? करबला क्या है? क्या है करबला? क्या कहा था यजीद ने? क्या कहा था करबला में? क्या कहा? क्यों मौला हुसैन को शहीद किया? यानी अली का बोग्ज, अली का बोग्ज। अरे अली को इस दुनिया से गए हुए 21 साल गुजर चुके हैं लेकिन अली का बोग्ज खत्म नहीं हुआ। क्यों? याद रखिएगा मेरा बच्चा और जवान, खुदा ने अली इब्न अबी तालिब को मयार करार दिया है, क्राइटेरिया करार दिया है। किसके दिल में मोहब्बत है वो तौहीद वाला है, किसके दिल में अदावत है वो यजीद वाला है, वो यजीद वाला है। यह है अली इब्न अबी तालिब की विलायत और मवद्दत। बस अजादारो क्या मसाए पढ़ूं, यानी अय्याम अजा की आज आखिरी मजलिस, कल तो 11वें इमाम की शहादत की मजलिस है, 11वें इमाम की शहादत की मजलिस है। पहली मुहर्रम से जो हमने हुसैन का मातम शुरू किया ना, आज समझे क्या आखिरी। बीबी माफ कर दिएगा, हक की आजादारी अदा ना हो सका, हक की गिरिया अदा ना हो सका, हक की गिरिया अदा ना हो सका। वरना तो इमाम ने रिवायत के मुताबिक क्या कहा था, नूह अलल हुसैन, हुसैन पर इस तरह गिरिया करो जिस तरह बूढ़ी मां जवान बेटे की लाश। हमारा गिरिया तो पहली मुहर्रम से शुरू हो गया था, जाहिर है जब तक कब्र में नहीं जाएंगे रोते रहेंगे, मातम करते रहेंगे, रोते रहेंगे, लेकिन ये अय्याम अज़ा की बरकतें तो खत्म हो रही है ना। ये मजलिस हुसैनी का अज़ाखाना तो लिपेटा जा रहा है। बस अज़ादारो क्या मसाए पढ़ूं, इजाजत दे तो जाते जाते हुसैन की गुर्बत को पढ़ लो। अल्लाह अकबर। बस मेरा मौला आखिरी रुख्सत के लिए आया, एक मरतबा सैयद सज्जाद के खेमे में आया, बूढ़ा बाप जवान बेटे के खेमे में जा रहा है जो गशी का आलम है, और अपने तन्हा नहीं जा रहा है, अपने हमरा अपनी बहन जैनब कुबरा को लेकर जा रहा है। मेरा मौला हाथ जोड़ के कहूंगा, मौला अपने साथ जैनब कुबरा को क्यों लेकर जा रहे? तो अजब नहीं मौला ये कहे कि हाय जब जवान बेटा बूढ़े बाप को इस आलम में देखे कि सर से लेकर पैरों तक जख्मी हो, और बूढ़ जवान बेटा बूढ़े बाप से अगर लिपट जाए तो कोई तो जो बाप बेटे को जुदा करने वाला हो। बस एक मरतबा सैयद सज्जाद को बेदार किया, सैयद सज्जाद की निगाह बूढ़े बाप के जख्मी बदन पर पड़ी, तड़प कर सवाल किया, आईना अम्मी हबीब, बाबा आपका ये आलम है जख्मों से चूर है, मेरा चचा हबीब कहा, मेरा चचा मुस्लिम ने औसजा कहा, मेरा चचा बूढ़े इब्न हमदानी कहा, मेरा मौला एक ही जवाब दे रहा, कतकोतिल कतकोतिल कतकोतिल, तड़प कर सवाल किया, आईना अखी अली अकबर।
मेरा भाई ने एक बार कहा कहा कद को दिल आईना अखी कासिम कहा कद को दिल सुनेंगे आजादारो एक बार तो सैयद सज्जाद तलब का सवाल करते आईना अखी आईना अम्मी अब्बास मेरा चचा अब्बास का बाज मकातिल ने बयान किया सब पर कद कुतिल मेरा मौला कहता जा रहा है लेकिन जैसे ही चचा का सवाल किया नहीं कहा कद कुतिल फकत एक जुमला कहा बेटा सज्जाद अब मर्दों में तुम्हारे और मेरे सिवा कोई बाकी नहीं बस अजादारो चंद मकामात पर मौला ने अपने शियों को याद किया उसमें एक मौका ये था सज्जाद जब वापिस वतन पलट कर जाओगे हमारे शियों को हमारा सलाम दे देना आखिरी मौका जहां मौला ने अपने शियों को याद किया वो कौन सा मौका था जब शामे गरीबा सकीना लाशे हुसैन पर पहुंची कहा शिया तिम्मा इम शरीफ तुम आजबिन फसकुरूनी ए शियो पानी पीने से मना नहीं करता लेकिन जब पानी पीना अपने गरीब हुसैन को याद कर ले और तीसरा मौका जहां आपने शियों को याद किया बस आजादारों एक मरतबा चारों जानिब से 4000 तीर अंदाजों ने अपने कमान में तीर को जोड़ा फरजंद जहरा तीरों की बारिश में एक मरतबा चारों जानिब से तीर आ रहे हाय मेरा मौला जुलजना पर संभल ना सका जुलजना से जमीन पर आया जुलजना ने खेमे में खबर दी बीबियां अपने सर पे मातम करते हुए सर को पीटते हुए वाह हुसैना वाह मोहम्मदा हाय एक मरतबा शहजादी जैनब पहुंची शहजादी जैनब पहुंची तिल्ले जैनब यहां पे पहुंची दर्द भरा मंजर देखा क्या देखा एक मरतबा शिमरे मलून हाय जहां रसूल बोसा लिया करते थे बेहुर्मती कर रहा कभी सीने पर बैठा कभी सर पे जरबे लगा रहा कभी गले पर छुरी रखे एक मरतबा जैनब कुबरा उमर साहब से ऐ उमर साहब मेरा माजा यासिबा तू दे एक रहा एक मरतबा जब ने तिल्ले जैन मदीने का रुक किया नाना जरा तशरी आपका हुसैन तीन दिन का प्यास वसे आलम लजीन अजलम अयमुन कलबियन कलबून बारे लाइन आंसुओं को बाय से शफात करार फरमा खुदावंद दी वास्ता देते मोहम्मद वाले मोहम्मद की अजमत का वास्ता हाजिर मजलिस मोमिनुनात कुल मोमिनुनात तमाम मोमिनुनात की तमाम जायज हाजात को पूरा फरमा जो मोमिनुनात परेशान हाल है रोजी रिस्क की मुश्किलात में गिरफ्तार बच्चों की तालीम बच्चों की शादी घरेलू मसाइल रिस्क के मसाइल में गिरफ्तार है खुदावंदा तुझे वास्ता देते मोहम्मद आले मोहम्मद की अजमत का वास्ता खुदावंदा तुझे हुसैन की गुर्बत का वास्ता देते हैं खुदावंदा तुझे मोहम्मद आले मोहम्मद की अजमत का वास्ता देते हैं हाजिर मजलिस मोमिनुनात मुंतजमीन कुल मोमिनुनात की तमाम मुश्किलात को दूर फरमा जो मोमिनुनात हज ज़ियारात के मुश्ताक हैं बिलखसूस ज़ियारत सैयदुश्शहदा के खुदावंदा तमाम मोमिनुनात को अपने घर अहले बैत अतहारुल मुस्लिमीन बिलखसूस ज़ियारत सैयदुश्शहदा नसीब फरमा हाजिर मजलिस मोमिनुनात के मरहूमीन मुंतजमीन के मरहूमीन कुल मरहूम मोमिनुनात जो इस दुनिया से जा चुके हैं खुदावंदा तमाम मरहूम मोमिनुनात की मग़फ़िरत फरमा जवार मासूम ने जगह अता फरमा हाजिर मजलिस मोमिनुनात में अगर कोई बीमार है मुंतजमीन उनके चाहने वालों में उनके जानने वालों में जो बीमार है दुनिया भर में जहाँ जहाँ नाम अली और आले अली नाम लेने वाले जो मोमिन मोमिनात बीमार है खुदावंद तो ये वास्ता देते मोहम्मद आले मोहम्मद की अजमत का वास्ता तमाम मोमिन मोमिनात को सेहत आजिला और कामिल अता फरमा खुदावंद तो ये वास्ता देते मोहम्मद आले मोहम्मद की अजमत का वास्ता अपनी आखिरी इज्जत इमाम असर जमान सलामुल्लाह अलैहि के ज़ुहूर में ताजील फरमा हमें उनके आवान अंसार में करार फरमा हमें ऐसा बना दे कि हमसे राजी और खुशनूद हो जाए एक सूरह फातिहा की इल्तिमास है मरहूम मोहम्मद अली रमज़ान अली मुंद्रावाला मरहूम रमज़ान अली भाई मुंद्रावाला मरहूम शीरीन भाई बिनते हसन अली मुंद्रावाला ख़ानदान के तमाम मरहूमीन मकलाई ख़ानदान के तमाम मरहूमीन मरहूम सज्जाद हुसैन रजब अली मुखी मरहूम ग़ुलाम अब्बास रजब अली मुखी मरहूम हसन अली सुलेमान मरहूम हसन अली सलमान मस्कती मरहूमा मुनीरा मेहदी अली रहमतुल्ला मरहूम शब्बीर हुसैन फरिश्ता पंजवानी फैमिली के तमाम मरहूमीन अपने मरहूमीन को याद करते हुए कुल मरहूम मोमिन मनात के लिए उलमा कराम शोहदा कराम के लिए एक सूरह फातिहा बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अन'अमता अलैहिम ग़ैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलाद्दालीन
بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد ماتم حسين